क्या आप भी परेशान हैं विंटर्स में होने वाले सर्दी जुकाम से? हरे कृष्णा, मैं आकांक्षा। स्वागत है आपका हील योर सेल्फ पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे विंटर्स में होने वाले कोल्ड एंड कफ से कैसे बच सकते हैं, या फिर जिनको ऑलरेडी हो चुका है तो वो कैसे इससे छुटकारा पा सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में बात करूँगी कुछ बेसिक सी होम रेमेडीज़ की, जो कि कोई भी बहुत कम समय में इनको यूज़ करके अपने कोल्ड को जल्दी से ठीक कर सकते हैं। ये मैं अपने सेल्फ एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, क्योंकि पिछले दिनों मैं अभी देहरादून थी और वहाँ पे बारिश हो गई थी और बहुत ज़्यादा हवा वगैरह की वजह से, और मैंने कुछ अपना ध्यान भी नहीं रखा था। फॉर एग्ज़ाम के रीज़न से मैं ज़्यादा अपने आप को केयर नहीं कर पाई थी, जिसकी वजह से मुझे कोल्ड हो गया था। बट उस कोल्ड को मैंने 3 दिन में ही ठीक कर लिया। तो मैं अपनी जो खुद की जो मैंने केयर की है, कैसे की है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ओके, देखो, कोल्ड होने के बहुत सारे रीज़न होते हैं। एक तो मौसम का एकदम से चेंज होना, नेक्स्ट हमारी इम्यूनिटी का वीक होना, तीसरा हम डाइट में कुछ भी खा रहे होते हैं जिसकी वजह से हमें कोल्ड ईजिली हो जाता है। और अपने हेड को और अपने फीट को कवर करके ना रखना, मतलब उनको ठंडा रहने देना भी हमारा कोल्ड का एक रीज़न हो सकता है। तो हमने करना क्या है, जब आप सुबह उठते हैं, उठने के बाद 1 गिलास गर्म पानी पीते ही होंगे। अगर नहीं पीते हैं तो प्लीज़ स्टार्ट कर दें। ओके, जिनको ऐसा लगता है, जिनको कोल्ड होने के चांसेस हैं या फिर जिनको ऑलरेडी कोल्ड हो चुका है, उनको क्या करना है, उस 1 गिलास पानी में 2 चुटकी हल्दी मिक्स करनी है। इन 2 चुटकी हल्दी के साथ थोड़ा सा काला नमक ऐड ऑन करना है और उसको थोड़ा सा गुनगुना पानी पी लेना है। ठीक है। नेक्स्ट, विंटर्स में सभी चाय पीते हैं। आपको उस चाय में बस कुछ बेसिक सी चीज़ें ऐड ऑन करनी है। उस चाय में आपको ऐड करना है थोड़ी सी तुलसी पत्ती। अगर तुलसी पत्ती नहीं है तो अगर जो तुलसी के बीज, मतलब जो फूल टाइप का होता है ना, आप उसको भी डाल सकते हैं। ठीक है, मतलब उसको भी आप अपने चाय के अंदर डाल सकते हैं। थोड़ी सी लौंग डाल लो, थोड़ी सी काली मिर्च डाल लो। और अगर तुलसी पत्ती नहीं है, क्योंकि ओस की वजह से तुलसी जी की पत्ती जो होती है वो टूट जाती है, मतलब नई नई उगरी होती है, तो आप उस चाय में ना थोड़ा सा तेज़ पत्ता डाल लो, जो कि आपको हेल्प करेगा। ठीक है। ओके, जो चाय नहीं पीते हैं, अब उनके लिए क्या करना है, उनको ना एक मसाला टी टाइप, पता नहीं क्या बोलते हैं उसको, एक काढ़ा टाइप में आपको बता रही हूँ। उसमें आपको करना क्या है, आपको 2 ग्लास पानी लेना है, उसमें काली मिर्च डालनी है, लौंग डालनी है और थोड़ी सी अदरक घिस के डालनी है, और आपको डालना है उसमें तुलसी पत्ता और आपको गुड़। उसको थोड़ा सा खौलने दें, और जब वो 2 ग्लास पानी, आपका 1 ग्लास पानी बच जाए, उसको गरम गरम चाय की तरह पी लें। नेक्स्ट, आपको जिनको भी मतलब बहुत ज़्यादा कोल्ड रहता है विंटर्स में, जिनका गला बिल्कुल खुलता ही नहीं है, या फिर जिनकी नॉस्ट्रल एकदम ब्लॉक रहती है, उसके लिए एक ऐसी रेमेडी जो मेरी मम्मी यूज़ करती थी घर में, मतलब बहुत यूज़फुल है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। और ये रेमेडी ना कोई भी छोटे, मतलब आई थिंक 14 मंथ्स के बच्चे से भी स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है। हमने इसमें क्या बनाना क्या है, पहले हम ये देख लेते हैं। हमने लेना है इसमें काली मिर्च, हमने इसमें लेनी है दालचीनी, हमने इसमें लेनी है लौंग। इन तीनों चीज़ों को, कौन, काली मिर्च, दालचीनी और लौंग, तीनों को अच्छे से इमाम दस्ते में कूट लेना है। अगर इमाम दस्ते में नहीं, आप चाहें तो मिक्सी में भी इसको अच्छे से पीस सकते हैं। जब ये पाउडर की फॉर्म में हो जाए, इसमें क्या करना है आपको, मतलब ये बना के ना थोड़ा रख लें पूरे विंटर्स। मेरी मम्मा क्या करती थी विंटर्स में ना, मतलब ये पाउडर बना के रखते ही थे, क्योंकि मेरे भाई को जल्दी कोल्ड हो जाता था पहले, तो उसको बना के दे देते थे कि पूरे विंटर्स उस पाउडर में क्या करना है, थोड़ा सा पाउडर निकालो और उसमें थोड़ा सा 1 चुटकी हल्दी डालो और थोड़ा सा अदरक का रस डाल के उसको हनी मिक्स करके उसको चाट लो अच्छे से। उसको मतलब खाने के बाद थोड़ा सा आप चाहें तो गर्म पानी पी लें। अगर पानी नहीं पीना है तो थोड़ा 15 या 10 मिनट तक वेट करें। ठीक है। मतलब कुछ भी ठंडा ना लें, उसको अच्छे से आपके स्टमक तक पहुंचने दें, और पूरा थ्रॉट जो है ना आपका एकदम से खुल जाना है। नेक्स्ट, आपको क्या करना है, अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ़ हो रहा है तो कफ़ के लिए आपको गरारे करने चाहिए। अब गरारे करने के लिए पानी में हमने क्या करना है, हल्दी मिक्स करनी है, आपको हल्दी मिक्स करनी है, काला नमक मिक्स करना है, और थोड़ा सा ना आप कड़ी पत्ता डाल लें। अगर तुलसी जी हैं तो तुलसी जी मिक्स कर लें, अदरवाइज़ आप कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं, जो कि क्या करता है, आपकी बलगम को जल्दी बाहर निकालने में मदद करता है। नेक्स्ट, आपको क्या करना है, जो लहसुन होता है ना, लहसुन की कलियों को ना घी में भून के, लहसुन की कली को घी में भून के एक जार में रख लें, और उसको ना रात को सोने से पहले 2 कली ले लें, या फिर सुबह उठने के बाद खाली पेट उन 2 कलियों को खा लें, लहसुन की 2 कली। ठीक है। देखो, लहसुन के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आपकी बोन्स को अच्छा रखता है, मतलब उसमें दर्द को कम रखता है, आपके डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम, गैस वगैरह को दूर करने में मदद करता है। एंड नेक्स्ट, आपके लंग्स में, मतलब
रेस्पिरेशन आपका अच्छा रखता है, ठीक है, आपको कोल्ड नहीं जमने, कफ नहीं जमने देता है, ठीक है। वो कहते हैं ना छाती में बहुत बलगम हो गया, वो लहसुन जो है वो जल्दी से क्विकली दूर कर सकता है। और अब जिनकी नॉस्टल में ब्लॉकेज है, मतलब जिनको ऐसा लगता है कि जिनको सांस लेने में भी तकलीफ़ हो रही है, इतनी ज़्यादा कोल्ड हो रही है, तो आपको करना क्या है, अजवाइन को ना तवे पे भून लें। अजवाइन को तवे पे भून के एक हैंकी में, कॉटन के मतलब कपड़े में एक पोटली टाइप का बना ले और उसको ना सूंघते रहें। उससे आपकी नॉस्टल जो है वो ओपन रहेगी, मतलब ब्लॉकेज जो है ना वो अच्छे से ओपन हो जाएंगे और आपकी ब्रीदिंग प्रॉपर चलेगी। अगर अजवाइन नहीं है तो आपको करना क्या है, कपूर लेना है। कपूर की 2-3 लाइक क्या बोलते हैं, कपूर की टिक्की, हाँ कपूर की टिक्की जो होती है उसको कपड़े में बांध के और उसको सूंघते रहें, वो भी आपके ब्लॉकेज को लाइक ओपन करने में मदद करेगी, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, जो मेरा बिल्कुल फेवरेट है, आपको अपने नॉस्टल में रात में करें तो ज़्यादा अच्छा है, वैसे तो आप दिन में किसी भी टाइम कर सकते हैं। बस करते समय ध्यान रखें आपका जो हेड है वो थोड़ा सा लाइक ऐसे हाइट पे हो, जैसे आप बेड पे लेटे हैं या सोफ़ा पे लेटे हैं या फिर आप चेयर पे हैं, तो हेड को थोड़ा सा ऊपर करें और अपने नॉस्टल में दो ड्रॉप, मतलब एक नॉस्टल में 2 ड्रॉप बादाम का तेल डालें। अगर आप बादाम का तेल नहीं ले पा रहे हैं या फिर जो भी है, मतलब जो भी रीज़न है, या बादाम का तेल आपके पास अभी उपलब्ध नहीं है, तो आपको करना क्या है, आपको सरसों का तेल, अब सरसों का तेल आप कहेंगे लगता बहुत है, सरसों का तेल जो बहुत ज़्यादा लगता है, तो उसके तेज़पन को हम कैसे कम कर सकते हैं, आप उस सरसों के तेल को ना थोड़ा सा गर्म कर लें, मतलब थोड़ा सा उसको पकने दें, मतलब तेज़ होने दें। तेज़ होने के बाद उसको एक छोटे से ड्रॉपर में डाल के रख लें, ठीक है। ड्रॉपर नहीं है तो आप कोई भी छोटे से बॉटल वगैरह किसी में भी डाल के रख लें और उसको कॉटन की हेल्प से, अगर ड्रॉपर नहीं है, कॉटन की हेल्प से अपनी नॉस्टल में 2-2 ड्रॉप डाल लें। सीरियसली कब आपका कोल्ड, मतलब 3 डेज़ में ऐसे छूमंतर हो जाना है। नॉस्टल में तेल डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि मतलब मैं आपको रामबाण बताऊंगी कि कोल्ड का सबसे अच्छा जो और सबसे इजी और सबसे सस्ता और सबसे कम टाइम में जो फ़ायदा अगर कुछ कर सकते हैं ना, तो वो आपको सरसों का तेल ही कर सकता है। अगर बादाम का तेल है तो बादाम का तेल डालें, नहीं तो सरसों के तेल को अगर आप डायरेक्ट डाल सकते हैं तो ठीक है। अगर देखो लगता बहुत है, ये मैं आपको पर्सनली बता दे रही हूँ, फिर आप बोलोगे डालने के बाद ओ भाई ये तो तूफ़ान मच गया हमारी नॉस्टल के अंदर, तो आप उसको गर्म करके भी रख सकते हैं। इससे आपको तेल का जो चरपराहट है ना वो नॉस्टल में मतलब फील नहीं होंगे, ठीक है। तो कौन कौन सी चीज़ें हमें अवॉइड करनी चाहिए, तो कोल्ड एंड कफ के टाइम पे ना हमें दूध से बनी चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, लाइक दही हो गया, घी हो गया। घी तो बिल्कुल ना लें, मैं आपको सीरियसली बोलूँगी, कोल्ड जब आपको हो रखा है ना, आप उन दिनों में ना बिल्कुल घी अवॉइड कर दें, वो आपके बलगम को और ज़्यादा बढ़ा देगा। नेक्स्ट हमें अगर दूध और दही का यूज़ करना है ना, तो आप दूध और दही के अंदर थोड़ी सी हल्दी मिक्स कर लें। हल्दी मिक्स करके जब आप दूध पिएंगे तो वो आपके बलगम को जल्दी से बाहर निकालने में भी मदद करेगा एंड दूसरा आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करेगी। नेक्स्ट आप प्लीज़ इन विंटर्स में ना, आपको कोल्ड है या नहीं है, आप तुलसी जी के पत्ते अगर है तो तुलसी जी के पत्ते ज़रूर लें। उनको आप डायरेक्ट पानी के साथ भी निगल सकते हैं, अदरवाइज़ आप उनको हनी के साथ भी खा सकते हैं। और आपको मीठा, अगर कोल्ड है ना आपको, तो आपको मीठा बहुत कम खाना है, मतलब ना खाओ तो ज़्यादा अच्छा है। मैदा से बनी कोई चीज़ें ना खाएं, और प्लीज़ जब आपको कोल्ड हो रखा है ना, तो कोई भी ऐसी भारी चीज़ ना खाएं, लाइक बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ या फिर मैदे से बनी हुई चीज़ें ना खाएं जो आपकी डाइजेशन में मतलब बहुत ज़्यादा टाइम ले। क्योंकि अगर आपका मतलब उस टाइम पे आप बहुत ज़्यादा हैवी चीज़ें या बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें खा रहे हैं ना, तो आपका कफ ना, मतलब आपका पूरा बॉडी गड़बड़ हो जाना है। तो प्लीज़ उस टाइम पर जितना हो सके लिक्विड चीज़ें लें, गर्म चीज़ें लें, लाइक सूप हो गया, ये सारी चीज़ें ले लें। एंड प्लीज़ पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। पानी जितना आप ज़्यादा पिएंगे आपका कफ जो है वो उतनी जल्दी ही बाहर निकलेगा। अगर आपको लाइक कोल्ड हो रखा है या फिर जिनका बॉडी का टेम्परेचर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कोल्ड रहता है ना, देखो बॉडी टाइप में भी अलग अलग हो गया। जैसे मेरी बॉडी का टेम्परेचर थोड़ा मतलब वार्म रहता है, मेरे हाथ पैर जल्दी ठंडे नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि मैं कुछ प्राणायाम जो है मैं डेली करती हूँ। प्राणायाम की बात हम इस वीडियो में नहीं करेंगे, उसकी मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दे दूँगी, ठीक है। हमें कौन कौन से प्राणायाम करने चाहिए विंटर्स में और कौन कौन से मतलब नहीं करने चाहिए, ठीक है। तो क्या, हाँ क्या बता रही थी मैं, हाँ कि हमें मीठा नहीं खाना चाहिए, बिल्कुल मीठा नहीं खाना चाहिए, वो आपके कफ को और बढ़ाएगा। और दूध वगैरह ये सब अवॉइड करें, और अगर पी रहे हैं तो हल्दी मिक्स कर लें। देखो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी सेहत का ध्यान रखें, क्योंकि सेहत नहीं है ना यार तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। और कोल्ड बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर रह गया तो आपको कब लंग्स की प्रॉब्लम हो जाएगी, मतलब इतनी सारी प्रॉब्लम हो जाती है ना, सर दर्द, आइज़ पेन, फेस पे स्वेलिंग, ब्रीदिंग अच्छे से नहीं हो रही है, या फिर चेस्ट में पेन होना, या फिर मतलब बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो जाती है। कोल्ड तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। साइड में भी बैठे हो ना तभी भी ऐसा लगता है ओहो
मतलब मुझे भी हो जाएगा, तो लोग डरते भी हैं। बाकी बीमारियों से आप मतलब अपने आप को ही हार्म पहुंचा रहे होते हैं, बट कोल्ड एक ऐसी परेशानी है जिससे आप दूसरों को भी परेशान कर सकते हैं। एंड दूसरा, प्लीज़ कोल्ड में कोई भी मेडिसिन ना लें, वो आपके कफ को सुखा देती है, जो कि आपके लंग्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो आप इन बेसिक सी इजी सी होम रेमेडीज़ को यूज़ करें और अपने कोल्ड से बच जाएं। एंड एक चीज़ मैं भूल गई जो कि मेरी बहुत फेवरेट है, आप प्लीज़ इन विंटर्स में ना गुड़ ज़रूर खाएं, ठीक है। गुड़ आपके ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा रखेगा एंड कफ को बाहर निकालने में भी मदद करेगा। और जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा है, आपकी बॉडी का टेम्परेचर ऑटोमेटिक ठीक रहना है। गुड़ को आप पानी में उबाल के भी ऐसे मतलब पी सकते हैं। तुलसी जी के पत्ते और गुड़ को मिक्स करो, मतलब एक उसमें गरम करो पानी में और उसको पी जाओ। या फिर आप दूध के साथ भी ले सकते हैं, हल्दी वाला दूध और गुड़। या फिर आप खाने के बाद भी खा सकते हैं, या फिर आप अपने स्प्राउट के साथ भी खा सकते हैं, या फिर भुने हुए चने के साथ भी खा सकते हैं, या फिर मूंगफली के साथ भी खा सकते हैं। तो गुड़ को अपनी डाइट में ज़रूर से ज़रूर ऐड करें, जिससे आप कोल्ड से बच सकते हैं। चलिए, तो वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। तब तक के लिए राधे राधे, ध्यान रखिए, खुश रहिए और कोल्ड से बचे रहिए।